हेलो एंड वेलकम फ्रेंड्स, मेरा नाम रवि। स्वागत है मेरा आपके यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज मैं अनबॉक्सिंग करूंगा सिस्का का ट्रिमर का, और इसका बॉक्स कुछ इस तरह से है। देखते हैं इसके बॉक्स में क्या क्या है। ये सेल्फ शार्पनेस ब्लेड दिया हुआ है, वर्किंग टाइम 30 मिनट मैंने उनका कम से कम मैंने उनका क्लीन करेगा। और ये चार्जिंग इंडिकेटर, ठीक, और कुछ इस तरह से इसका डिजाइन दिया हुआ है। और ऊपर आते हैं तो इसकी बैटरी में नजर डालते हैं। इसका बैटरी है 5 mAh की बैटरी, चार्जिंग टाइम 8 घंटा, वर्किंग टाइम 30 मिनट। इसकी वारंटी 2 साल है और इसका प्राइस जो है 900 रुपये है। और कुछ इस तरह से इसका लोगो वगैरह इस पर दिया हुआ है, पूरे पर्सनल केयर लोगो, और कुछ टोल फ्री नंबर और ऐसे कुछ। ये ऑफलाइन मार्केट का है, ऑनलाइन नहीं लिया गया है। और आगे का इसका डिज़ाइन कुछ इस तरह से बॉक्स का। और ये USB चार्जिंग, मोबाइल चार्जर से चार्ज होगा। बस यही है। तो चलिए फटाफट खोलते हैं। इसको मैंने पहले ही खोल के चेक कर लिया था, लेकिन मैं आप लोग को दिखाने के लिए फिर से बॉक्स में कर रहा हूँ। तो यही है अपना ट्रिमर, और ये इसका पेपर वर्क, एक छोटा सा पेपर वर्क, क्राफ्टेड इन कोरिया। शायद इसकी डिज़ाइन कोरिया में की गई है, फिर इसका कुछ ही प्लास्टिक वगैरह का जो भी इसकी बॉडी वगैरह है कोरिया से आई हुई है। और कुछ इस तरह से है। और हम लोग देखते हैं अंदर क्या चीज़ें हैं। तो इसका चार्जिंग केबल है, छोटा सा, लगभग 1 फीट का है। यही है चार्जिंग केबल। हम बात करते हैं तो ये बटन कुछ काम का नहीं है, और ये इसका बटन है, ये चलने लगा है, आवाज़ शायद सुनाई दे रहा होगा। और ये पीछे इसके दिया है एडजस्ट करने के लिए। इसको फोकस में करता हूँ तो जैसे जैसे आप इसको एडजस्ट करोगे बढ़ते जाएगा। तो इसके लिए दिया हुआ है। और कुछ यही है, और कुछ 500 mAh की बैटरी के बारे में बताया। और ये है इसका चार्जिंग, जो आजकल USB टाइप, ये है मिनी USB, जो आजकल हर एंड्रॉइड फोन में चार्जर अवेलेबल होता है, उसी चार्जर से ये चार्ज होगा। और कोई कॉन्टेंट्स, और इसका ये सफाई करने के लिए है, ठीक है। तो आज मैं इसको यूज करूँगा और देखूँगा कैसा इसका है, चलने में लायक है कि नहीं। और कुछ बॉक्स में, हाँ, एक चीज़ और छूट गया है, ये वारंटी पेपर। ये सिस्का का वारंटी पेपर है, जिसको मैं साइड बाय साइड रख ले रहा हूँ। तो दोस्तों ये कैसा लगा वीडियो अनबॉक्सिंग, और इसकी प्राइस 900 रुपये है। ऑनलाइन में तो मैंने चेक नहीं किया, इसको ऑफलाइन लिया गया है। इसकी प्राइस 900 रुपये के। दोस्तों कैसा लगा वीडियो ज़रूर बताना। यदि वीडियो ज़रा भी अच्छा लगा तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब सब कुछ करना, और कमेंट भी करना। और मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए वंदे मातरम, जय हिंद।